एक ओंकार सतगुर प्रसाद पातशाही दसवीं त्वै प्रसाद सवैये श्रावक सुध समूह सिधान के देख फिरयो घर जोग जति के सूर सुरार्दन सुध सुधा दिक संत समूह अनेक मति के सारे ही देश को देख रहो मत को न देखियत प्राणपति के श्री भगवान की भाई कृपा हूते एक रति बिन एक रति के माते मतंग जरे जर संग अनूप उतंग सुरंग सुवारे कोट तो रंग को रंग से कूदत पौन के गौन को जात निवारे भारी पूजान के भूप भली बिद न्यावत सीस न जात बिचारे एते पए तो कहा पए भूपत अंत को नागे ही पाए पधारे जीत फिर ऐसा देश दिसान को बाजत ढोल मृदंग नगारे गुंजत गुड़ग जान के सुंदर हिंसत है राज हजारे भूत पविख पवान के भूपत कौन गनै नहीं जात बिचारे श्रीपत श्री भगवान भजे बिन अंत को अंत के धाम सिधारे तीर्थ नान दया दम दान सो संजम नेक अनेक बसिखै वेद पुराण कतेब कुरान जमीन जमान सुबान के पिखै पौन आहार जति जत तार सबै सो विचार हजार क देखै श्री भगवान भजे बिन भूपत एक रति बिन एक न लिखै शुद्ध सिपाहा दुरंत दुबाहा सुसाज सुनाहा दुर्जान दलैंगे भारी गुमान परे मन मैं कर पर्वत पंख हलै न हलैंगे तुर अरिन मरुर मुवासन माते मतंगन मान मुलैंगे श्रीपत श्री भगवान कृपा बिन त्याग जहान निधान चलेंगे वीर अपार बड़े बरियार अबचार है सार की तार पछैया तोरत देश मिलंद मुवासन माते गजान के मान मलैया गाड़े गड़ान के तोड़न हार सुबातन ही चक चार लवैया साहिब श्री सब को सिर नायक जाचक नेक सो एक दवैया दानव देव फनिंद निसाचर भूत पविख पवान जपेंगे जीव जिते जल मैं थल मैं पल ही पल मैं सब थाप थपेंगे पुन प्रतापन बाट जैत तुन पापन के बहु पुंज खपेंगे साध समूह प्रसन्न फिरें जग सत्र सबै अवलोक चपेंगे मानव इंद्र गजिंद्र निराधप जौन त्रिलोक को राज करेंगे कोट स्नान गजादिक दान अनेक सुअंबर साज बरेंगे ब्रह्म महेश्वर बिसन सची पत अंत फसे जम फास परेंगे जे नर श्रीपत के प्रस हैं पग ते नर फेर न देह तरेंगे कहाँ पयो जो दो लोचन मूंद कै बैठ रहो बक ध्यान लगायो नात फिरयो लिए सात समुंद्रन लोक गयो पर लोक गवायो बास कियो बखियान सो बैठ कै ऐसे ही ऐसे सो बैस बतायो साच कहूँ सुन ले हो सबै जिन प्रेम कियो तिन ही प्रभ पायो काहू ले पाहन पूज तरयो सिर काहू ले लिंग गरे लटकायो काहू लखयो हर अवाची दिशा मह काहू पछा को सीस निवायो को बुतान को पूजत है पस को मृतान को पूजन तायो कूर क्रिया उर्जो सब ही जग श्री भगवान को भेद न पायो कूर क्रिया उर्जो सब ही जग श्री भगवान को भेद न पायो वाहिगुरु जी का खालसा वाहिगुरु जी की फतेह।